मॉर्निंग मेरे सभी भाइयों को। जय श्री राम, जय माता दी। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सारे बढ़िया होंगे। तो हो चुकी है भाई दिन की शुरुआत, बस चल पड़े हैं हम। छोटी छोटी बारिश हो रही है तो मज़ा आ रहा है। तो बाकी पहुँचते हैं जिम जाके देखते हैं। आज सैटरडे, और सैटरडे को आपको पता है क्या होता है। तो सैटरडे को करेंगे हम फुल वर्कआउट। तो आज एनर्जेटिक हूँ, बट आज मेरा सारा स्टॉक ख़त्म हो गया प्री का। तो देखेंगे प्री को ही और सा लेंगे। तो चलते हैं जिम जाके दिखाता हूँ आपको आगे की सीन। तो लेट्स गो। चलते हैं अंदर, तो बाकी देखते हैं आगे जाके क्या सीन बनता है। बाकी आते आते सीढ़ियाँ चली जाते हैं। इतनी ज़्यादा सीढ़ी है यहाँ पे, ऊपर भी सीढ़ी है, नीचे भी सीढ़ी है। चलना तो है, तो क्या कर सकते हैं। चलो चलते हैं ऊपर। हो चुकी है साइकिलिंग, बाकी देखते हैं।
हो चुका है वर्कआउट। वर्कआउट है एक नंबर। आज भी लेग्स और शोल्डर लगाए थे दर्द के, पर ये ख़त्म हो गया भाई। देखते हैं उनसे जुड़ेगा और सब लेंगे। तो चलते हैं घर पे अभी। तो बाकी वर्कआउट हुआ था बहुत अच्छा। डोगेश भाई अपना कर रहे हैं अपना काम। तो चलते हैं घर पे कल के ब्लॉग में। तब तक दो अपने भाई को इजाज़त। आज थोड़े काम है वो निपटाने हैं, और फुल ब्लॉग इसलिए बनाता हूँ क्योंकि बोरिंग हो जाता है बड़ा ज़्यादा आपके लिए, तो इसलिए मैं पूरा ब्लॉग नहीं बनाता शाम तक। तो देखेंगे आगे आगे क्या होता है। तब तक दो अपने भाई को इजाज़त। कोई सजेशन होगा तो ज़रूर बताना भाई। तब तक के लिए जय श्री राम।